ये काम सही नहीं करना। नहीं बराबर है वो काम काले हो गए ना वो, काली छोटे हो। काले हो गए तो काम नहीं करते करना भाई। नहीं काली छोटे हो। हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। सो आज अपन आ गए फिर से सिराज भाई के पास। आज एक पल्सर 200 MS का इंजन फिक्स हो रहा था, फिक्स क्या फिट हो रहा था। ये देखो उसका पूरा सामान, इंजन खोल लिए थे तो पूरा इंजन फिट कर रहे हैं। क्या क्या गया, क्या क्या है, सब बोलते सिराज भाई, एक एक चीज़ कैसा बैठता क्या है। बोलो। ये है बिगिंग, इसको नया लाए अपन। इसके वैसे यहाँ है पुराना, ये नया लाए। क्या काम करता है ये बिगिंग है, मेन चीज़ है। फिटिंग को फिर आप समझना। इसको थोड़ा ऑयल डाल के अपन ऑयल को सा यूज़ कर रहा था। बजाज का है, ऑयल बजाज का यूज़ करा तो अच्छा इंजन खोले अपन। ससुराल सब में ऑयल डाल के अपन बिगिंग में ऑयल डाल देना, फ्री हो जाता। फ्री हो जाता है, दोनों में भी डाल देना। एक बेरिंग लगा हुआ है, एक बेरिंग पुराना है। अच्छा, उसको दो लग के आते हैं ना, ये पुराने रहते दो भी। एक पुराना लग के आया, ये लग के आया, एक पुराना है। ना पुराना बिगिंग का निकाल के डाले। तो पुराना बिगिंग का अच्छा था क्या? हाँ अच्छा था, एक प्ले था खाली। ऐसा बिठा लिए, इसको ऐसा कर लिए, बैठ जाता। कुछ भी नहीं करना, हाथ से ऐसा प्रेस कर देना, बैठ गया। तो थोड़ा बहुत ऑयल डालने चाह रहे हैं आप तो डाल देना। ऑयल डाले तो बेहतर रहता, फ्री रहता। उसको लग के इधर से नीचे से गिर जाता ऑयल। ऑयल। ऐसा डाल रहे हैं अपन, फायदा क्या है फिर डाल के? नीचे से उतर जा रहा है ना, वो दूसरे बेरिंग में चिल जा रहा। देख रहा है ना, ये छोटा बेरिंग है, इसमें फैन का आता। कनेक्टिंग नॉट बोलते हैं इसको, छोटा कनेक्टिंग रॉड। ये उससे कनेक्ट होता है, रेडिएटर से कनेक्ट होता है क्या? हाँ रेडिएटर में कनेक्टर होता। उसको फैन फिट था, यहाँ फैन आता, फैन में से रन जाता अंदर। गाड़ी का क्या है? ये पैकिंग डालना, पूरा ओरिजिनल बजाज का है। बजाज का है। लोग और चिपकाने का आता है, इसका है वो एरो लाइट। नीला आ रहा शायद। पेस्ट है, एरो लाइट है वो, पेस्ट है। पेस्ट है। हाँ डाल के आ जाओ, डाल देता हूँ। टायर डाल दो, थोड़ा इंजन है। टायर अब सिराज भाई पैकिंग खोल के डाल रहे हैं। पैकिंग लगाना है उसको। हाँ गाड़ी काफ थी, वो हरन नहीं आता, चट्टी को हरन नहीं करो। पूरे पैकिंग है, बुलेट है। इंजन पैकिंग होता पूरा सेट का सेट आता शायद ना। हाँ पूरा सेट आता। सीधा उल्टी भी रहती है उसमें। सीधा रहता। ये आ गया, ये आ गया, नहीं चंबल लगा रहे हैं, तो बोलो ना, वो बोल लगा हुआ है। नहीं बोले तो कैसा मालूम होता। प्लास्टिक की हथौड़ी लगाओ। बराबर है ना, मारना, हिल्लू मारना। बैठ गया, कैसा मालूम है बैठ गया बोल? आवाज़ आ रही बैठने की, आवाज़ आ रही, आवाज़ आ रही। बैठ गए तो आवाज़ अलग रहती, उड़ गए तो आवाज़ अलग रहती। तो अपन कानों में डाल लेना। अच्छा
मुझे पलटा दिए। पलटा दिया। यहाँ क्या इसको क्या आते रहता? बोल्टा, हाँ, इसको आते बोल्टा, इसमें क्या क्या रहता है इसमें? पूरे बोल्टा आते हैं इनके। अभी बताते हैं पूरे बोल्टा उसके चंबर के डाल लो। 8 के और 10 के 2 बोल्टा रहते शायद इसमें। क्या है बताओ? नीचे आ गया ये चाबी निकल गई इसकी, गिर गया देखो चाबी। ऐसा चाबी बिठाना है इसको, चाबी रहती है इसमें। चाबी रहती, इसको बिठा के इसके ये बिठाना गियर। ये गियर जो है ऐसा बिठाना उल्टा सीधा, ये ओम अंदर जाना, ऐसा बिठाया था, यहाँ टच होता, बैठ गई। अब उसके ऊपर आता नट, तो मैं नट नया मंगाया। क्या है क्लच का? क्लच का नहीं, गियर का नट है ये, अच्छा, इनका ये वाले ये है नट। तो इसका पाना नहीं है, इसको छन्नी से टाइट करना पड़ता है। अब इसमें आता था ये आता बेरिंग नहीं, टाइमिंग छन्नी जो की चाबी आती। चाबी, ये सब उठा देना इसको। गियर, गियर का है इसका गियर है, टाइमिंग आता है इसको। किसमें? ये दिख रहा है, यहाँ दिखाओ, ये इसके बीच में आना। अच्छा, दोनों अपोजिट अपोजिट रहना। हम्म, इसका वो क्या बोलते हैं मार्क, और उसका मार्क दोस्त अपोजिट में रहना। अपोजिट में रहना। तो इस टाइमिंग सेट होती। नहीं तो बिगिंग में टच होता हो, फिर इंजन खोलना पड़ता। नहीं ऊपर का ऊपर बैठा ले सकते हैं, मैग्नेट खोलो तो। ये मैं मार्क डाला, इसमें मार्क नहीं है हो, ये गियर में मार्क है हो। हाथ और आ गया, आ गया, इसमें बोल्ट आता। ये मार्क को मार्क 2 मार्क का मिलना, ये बोल्ट है इसमें। तो जब जाकर टाइमिंग सेट होती तुम्हारी। कारों में भी देखा मैं वैसी टाइमिंग सेट करते हैं, पहले मार्क मान लेके। तो इसको फिराया तो फिरता होने मिलता, अगर टाइमिंग आउट होगा तो ये नहीं फिरता, टच हो जाता उसमें। अच्छा, मतलब ये फिर रहा तो बराबर टाइमिंग सेट है उसकी। तो इसको अपन फुल टाइट कर लेना, टाइमिंग भी पाना आता। मैग्नेट लगा रहे हैं। मैग्नेट लगा रहा हूँ, ये आ गया यहाँ, ये वॉचर आ गया। मैग्नेट वॉचर, ये मैग्नेट, ये चाबी, तो चाबी को ऐसा लगा देना। आ गया, तो चाबी बैठ गई। चाबी बैठ गई। अब इसको ऐसा लेना, इसको ऐसा देख के भी बिठा अच्छा, ले चाबी के थ्रेड के हिसाब से देखे बिठाना उसको। तो अपन बिठा लिए इसको, मैं बैठ रहा हूँ, तो चाबी आउट है बोल के ना बैठ रहा हूँ, चाबी गलत बिठाएगा। और बराबर है उसको ऐसा प्रेस कर दिया तो आ जाता, आ गया, बढ़ जा, कुछ भी नहीं है। इसका बोल्ट आता, इसका बोल्ट जो है यहाँ, ये इसका बोल्ट है। 14 का बीट लगाना, इसको सही टाइट होना। क्या गया हुआ देखो बोलो। बिट लगा के टाइट करना। देखो बगैर बिट लगा के टाइट ना होता क्या? टाइट होता, बीट लगा के टाइट करो तो क्या अच्छा टाइट होता, सही प्रेस कर सकते हो। वो क्या लगा है? पट्टी आती है, पट्टी लगा देना, मैग्नेट को सपोर्ट के वास्ते, बाहर नहीं आना। दो डाल पिना आते हैं, एक यहाँ था, एक यहाँ था। पल्सर का भी डाल सकते हो उसमें, पल्सर का सेम है। वो पैकिंग है, ये पैकिंग जो है इसमें भी आना, कूलेंट का है वो पैकिंग आना।
पिस्टिंग है, पिस्टन वही 6 कट का है क्या है? कुछ भी नहीं। पिस्टिंग जो है पुराना दाल है, उसको अभी मशीन नहीं निकला होने का। या तो नया डालना या तो पुराना डालना पिस्टन। तो अपन ये नया छः ज़्यादा दिन नया डाल के, और अब बिगिनिंग में प्रॉब्लम आ गया तो मेरे वाले डालने लगा, बैठ गया। तो लॉक ऐसा फिलहाल थोड़ा इसको ऐसा लेना, ले लेंगे। बढ़ गया। इसको ये इस्तेमाल नहीं करना, तो लॉक निकल गया, अंदर गिर जाता, बढ़ गया। तो इसको अपन फिर इसको पलटा लो। ऐसा। क्या इसको उल्टा रहता? हाँ, फिर उसमें ऑयल डालना। इसको ऑयल डालना। ऐसा। बाहर गए देखो, ऐसा नहीं है, ये ऐसा बढ़ गया। अच्छा, इसको गैसकेट गैसकेट। गैसकेट ये यहाँ भी आना, ये पोल्यूशन का है। अच्छा, BS6 से क्या है? नहीं ओल्ड है, कार्बोरेटर की है। ऐसा आना हो गया है, ये हेड है, ज़्यादा नहीं रहता है गाड़ी का। ड्यूल स्पार्क। अरे ये चले गए ना जी, ये हो गया ना वो। काले छोटे हो, काले हो गए तो काम नहीं करते चलना भाई। नहीं काले छोटे हो। फिर दो काले दो गोरे ही को है। इधर से पेट्रोल आता है, इधर से बाहर निकलता था हवा। अच्छा, इसको उल्टा सीधा अपन देख के लगा देना। 3 प्लग रहते हैं, 1 2 3। अच्छा, 3 स्पार्क प्लग रहते हैं। 220 को 2 रहते नहीं, हाँ, नॉर्मल बसर को 1 रहता। एक रहता, तो अपन प्लग देख के लगाना। देख के लगा लेना। अटक गया है ना, लाइट मारो क्या? हट गया। बढ़ गया। फ्री है। यहाँ पे चेन बिठा दिए, यहाँ से चेन बिठा दिए, इसको तो टाइमिंग चेक कर रहे हैं। टाइमिंग सेट कर रहा हूँ, ये हो गया। ऐसा गियर है, टाइमिंग चेक का गियर है ये। हाँ, इसको उठा दिए, थोड़ा आगे पीछे है, उसको मैग्नेट से लगा दिया। बोल जो है नहीं खुल रहा था, मैं मार के खोला। अब ये बोल मिलना बोले तो मुश्किल है, नहीं भी जाए गाड़ी वाले को तो नहीं दिया। अब मेरे को टाइमिंग देखने के वास्ते पलटाना पड़ता गाड़ी को, क्या मैग्नेट कवर लगाना पड़ता गाड़ी को। मैग्नेट कवर में रहता है स्कूटर में, यहाँ भी रहता, दिख रहे हैं। ये टाइमिंग है, ये टाइमिंग ये है। तो अपन मैग्नेट कवर लगा दिए तो और बेहतर अच्छा दिखता। उसको सेम लगा हुआ रहना चाहिए। हाँ, सीधा सीधा। इसको गियर गिर गया है, ये भी गिर गया। अपन इसको ऐसा पलटा देना, इसको ऐसा लगा। अरे ये पैकिंग है, इसको ऐसा मैग्नेट कवर। कॉइल है, मैग्नेट का कॉइल है, कुछ भी नहीं है ना इसमें। थोड़ा भी आउट रहे तो वो रहता, इसको अपन लेके देख लो। अच्छा कुछ भी हो रहा है। ये है वॉच,
चार बिट्स आपको बाहर नहीं आने का, ऐसा दबा के रखना है। ऐसा डाल दिए, इसमें ऐसा प्रेस कर दिए, इसको थोड़ा दबा के ऐसा प्रेस कर देना, बैठ गया। इसको दबाना लगे। उसके बाद क्लच व्हील, ये क्या है? गियर का है। गियर। गियर डालते से 1-2 गियर आए हैं। ये है क्लच व्हील, क्लच पेड आपकी तरफ से 10 इंच टच हो रहा हूँ, तो अपन इसको थोड़ा यूज़ करके टाइमिंग मिला दिया था उसको, वो ऐसा लेके क्लच व्हील एक गाड़ी का नहीं निकलता जब तक टाइमिंग चेन अपन खोले नहीं ना। बढ़ गया, ये भी बढ़ गया। चेन से काम कर लेना। इसको आ गया टाइमिंग मिलाने का टाइम। इसको मैग्नेट को नहीं फिरा सकते अपन, मैग्नेट को लाना बोला तो पूरा इसमें से होल में से दूसरा ब्रदर में खोलो। घर के पास बाहर हो गया, यहाँ बराबर है। टाइट करो, छोड़ दो। हाँ। रेडिएटर का फैन लगा रही है। वो उठाएगा उसको फैन। ये बेल्ट को कनेक्ट होता है क्या? ना डायरेक्ट फैन फिट होता है? डायरेक्ट फैन फिरता हूँ जब बिगिंग, छोटा बिगिंग आता नहीं हाँ। उसमें से। अच्छा, वो छोटा अंदर जो बिगिंग बता था उससे इसको कनेक्ट है। हाँ, कनेक्शन इसको बिठा दिए। ये जो है उठा गया, इसको खाना बन लगा देना, थोड़ा लल निकलने होना। इसमें से कूलेंट आता, इसमें जाता, इसमें आता। अच्छा, इन आउट पाइप ये है, कूलेंट का इन आउट पाइप, इसमें जाना उसमें से आना। ये कूलेंट का नहीं, रेडिएटर का फैन का है। ये फिरता है पूरा, ऐसा हाथ से नहीं फिरता, स्टार्ट होता फिरता। ऑलमोस्ट पूरा इंजन कंप्लीट हो गया, टाइमिंग भी सेट हो गई। इंजन लगा के कूलिंग पीरियड को छोड़ देने वाले। कोल्ड स्टार्ट कूलिंग ही बोलते ना भाई। हाँ, इंजन को लगाने क्या करते, कूलिंग पे लगाते। पूरा ऑलमोस्ट हो गया, रेडिएटर का फैन बैठ गया। इसके बाद सीधा इंजन चढ़ा दे के उसको कूलिंग करने को लगाए थे। टायर पे डांस कर रहे हैं। हाथ हटाओ जी। लेने रहना ग्लास में ऐसा पीला लाइट रहना ज़्यादा सेट है। चार वाला है इसको।
इंजन बैठा हुआ गाड़ी पे। इंजन तो पूरा पैक हो गया, मेरा गाड़ी पे चढ़ा दे रहा इंजन। भाई मदद करूँगा आपको भी। यहाँ से ओला मैच होना, यहाँ हो रहा है देखो मैच होना, थोड़ा पीछे लेना पड़ता भाई, नीचे का वॉल मैच होना। क्या बोले? ये पल्सर 200 NS ऑलरेडी 760 है भाई, 200 है। तो देखो पूरा इंजन फिक्स हो रहा, साइलेंसर वाइलेंसर लग गया, इंजन फिट हो गया। अभी थोड़ा काम है, वो होने के बाद गाड़ी को स्टार्ट करेंगे। भाई प्रॉब्लम क्या थी गाड़ी में? ये कनेक्टिंग नॉट, कनेक्टिंग रॉड की आवाज़ आ रही थी। अब देखिए गाड़ी स्टार्ट होने कितनी साइलेंट थी। ये देखो थोड़ा साइलेंसर वाइलेंसर सब फिट हो रहा है। अरे गाड़ी का नंबर आ गया सर। तो आप लोग देख सकते हैं हो गया इंजन ऑलमोस्ट कंप्लीट। अब पेट्रोल डाल के टेस्ट कर रहे हैं सिराज भाई, टेस्ट कर रहे हैं भाई। कूलिंग पे लगा रहे हैं गाड़ी, कूलिंग पे लगा रहे हैं। जब गाड़ी स्टार्ट होने का कैसी आवाज़ आती देखो। पेट्रोल बहुत गिर रहा।